ये देखिए पहले वाल मिक्सचर का पॉइंट दिया हुआ था, अब यहाँ पर डाइवर्टर लगाया जा रहा है काट के। सो रिपेयरिंग में थोड़ा मेहनत होता है। पहले वाल मिक्सचर का पॉइंट ये दिया हुआ था, तो डाइवर्टर लगाया जा रहा है इसमें। कंप्लीट हो चुका है। वालिंग सिस्टम लगा रहे हैं। 5 इंची का ये दीवार है, देख सकते हैं 5 इंची का दीवार है। इस पे काफ़ी मुश्किल होता है, तो इस पे ये ऊपर से लगा दिए हैं अभी। फिर 3 इंची का जोड़ाई करेंगे, फिर उसमें हम फिर ये टाइल्स लग के कवर हो जाएगा इस पर। ये पॉइंट है, ये पॉइंट हो जाएगा वो सिस्टम में जाएगा कंसील में।